नेक्स्ट क्वेश्चन, कंसीडर फॉलोइंग इंफॉर्मेशन. एबीसी लिमिटेड हैज अ कैपिटल स्ट्रक्चर कंसिस्टिंग ऑफ द इक्विटी एंड डेट इन फॉलोइंग प्रोपोर्शन. तो हम लोग हमेशा 60% इक्विटी और 40% डिबेंचर्स, इस हिसाब से हम लोग से फाइनेंसिंग करते हैं कैपिटल स्ट्रक्चर का. द कंपनी इज कंसिडरिंग टू एक्सेप्ट प्रोजेक्ट ए एंड देन प्रोजेक्ट बी. तो पहले ए फॉर अहमदाबाद प्रोजेक्ट लेंगे और फिर बी फॉर बॉम्बे प्रोजेक्ट लेंगे. प्रोजेक्ट ए रिक्वायर्स कैपिटल इन्वेस्टमेंट ऑफ 1 लाख व्हाइल बी रिक्वायर्स द इन्वेस्टमेंट ऑफ 3 लाख. तो ए फॉर अहमदाबाद प्रोजेक्ट में 1 लाख रुपए का फंड चाहिए और बी फॉर बॉम्बे में 3 लाख रुपए का फंड चाहिए. एक्सपेक्टेड रिटेन अर्निंग आर ₹60,000. तो हमारे पास 60,000 का रिटेन अर्निंग है फॉर द पर्पस ऑफ फाइनेंसिंग. कॉस्ट ऑफ रिटेन अर्निंग एंड कॉस्ट ऑफ न्यू इक्विटी इश्यू इज 20% एंड 22% रेस्पेक्टिवली. रेट ऑफ इंटरेस्ट फॉर डिबेंचर इश्यू इज 15% एंड इनकम टैक्स रेट इज 40%. यू आर रिक्वायर्ड टू कैलकुलेट कॉस्ट ऑफ डिबेंचर दैट इज केडी, वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल फॉर प्रोजेक्ट ए, वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल फॉर प्रोजेक्ट बी एंड विद दैट से फर्दर इंफॉर्मेशन इज गिवन. आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू डू आंसर ऑफ द फर्स्ट क्वेश्चन, सेकेंड क्वेश्चन एंड थर्ड क्वेश्चन एंड पुट योर आंसर इन द चैट बॉक्स. सो फ्रेंड्स, द फर्स्ट क्वेश्चन इज कैलकुलेशन ऑफ द कॉस्ट ऑफ डेट फाइनेंसिंग. It will be calculated as rate of interest 15% into 1 minus tax rate. That is the way simply KD can be calculated. So answer of the first question. Calculation of cost of debt financing. It is rate of interest into 1 minus C. Rate of interest is 15% into 1 minus tax rate. So 15% into 0.6, that comes to 9%. This is the way the answer of the first question can be found. Second question. The question speaks that compute the weighted average cost of capital for A for Ahmedabad project. Information is given that say A for Ahmedabad project requires funds of 1 lakh. The proportion of the equity financing is 60%, so it is 60,000, and debt financing is 40%, so it is 40,000. The equity financing of 60,000 rupees is divided into two parts. Retail earning is 60,000 and new issue will be the balancing figure. Accordingly, we will make the computation of the retail earning, new issue, and with that, we will make the computation of the weighted average cost of capital. ऐसा करके कैलकुलेशन किया जाएगा. तो सेकेंड क्वेश्चन का आंसर, कैलकुलेशन ऑफ वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल ऑफ प्रोजेक्ट ए, इन दैट वर्किंग नोट नंबर 1, कैलकुलेशन ऑफ पैटर्न ऑफ raising funds. Rupees 1 lakh. It will be divided into two parts. It is equity financing and debt financing. Equity financing is 60%. So 1 lakh into 0.6, that comes to an amount of 60,000. And 1 lakh into 0.4, that comes to rupees 40,000. As far as the equity financing of 60,000 is concerned, that is divided into two parts. One is retained earning and another is the new issue of equity financing.
Dear students, coincidentally the retail earning is 60,000 itself. तो हमको नया इश्यू करने का जरूरत नहीं होगा. अगर रिटेल अर्निंग 60,000 से कम होता तो बैलेंसिंग फिगर विल बी द न्यू इश्यू, पर हमारे एग्जांपल में वो जीरो हो जाए, हो गया. नेक्स्ट, कैलकुलेशन ऑफ वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल. सोर्स ऑफ फाइनेंस, अमाउंट, वेट, कॉस्ट, वेट इनटू कॉस्ट, रिटेन्ड अर्निंग 60,000, न्यू इश्यू ऑफ इक्विटी शेयर कैपिटल जीरो, डेट फाइनेंसिंग इज 40,000. So the total is 1 lakh. So 60,000 out of 1 lakh is 0.6. यहाँ पे zero. 40,000 out of 1 lakh is 0.4. Multiplying with the respective cost of capital. Retained earning का cost हमको question में दे रखा है 20%. This is 22%. And this is what we have found. It is 9%. So weight into cost, ऐसा करके हम लोग weighted average cost of capital calculate करेंगे. Let us answer the question. So we understand it is 0.6 into 20, यानी 12%. यहाँ पे 0, 0.4 into 9, that is 3.6. ऐसा करके हम लोग weighted average cost of capital का calculation कर सकते हैं. 12 plus 3.6 is 15.6. This is the way the weighted average cost of capital can be calculated for project A. Once we do for project A, similarly we will do for project B. So write down heading. Answer for the third question. Calculation of WACC for project B. उसमें सबसे पहले क्या करेंगे, पैटर्न ऑफ रेजिंग द फाइनेंस कैलकुलेट करेंगे. वर्किंग नोट नंबर 1, कैलकुलेशन ऑफ पैटर्न ऑफ रेजिंग फंड्स, दैट इज द फर्स्ट थिंग विच इज सपोज टू बी डन. द अमाउंट ऑफ द फाइनेंसिंग रिक्वायर्ड इज 3 लाख. वापस हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर तो सेम ही रहेगा, ऐसा ही हम लोग मानेंगे. तो ये 3 लाख का बाइफर्केशन होगा इक्विटी और डिबेंचर्स. इक्विटी कितना है 60%. थ्री लैक्स इंटू 0.6 कम्स टू 1,80,000. बट डेट फाइनेंसिंग कितना है 3 लाख इंटू 0.4, दैट कम्स टू 1,20,000. ऐसा इसका स्प्लिट होगा. इक्विटी फाइनेंसिंग विल बी फर्दर डिवाइडेड इंटू 2 पार्ट्स. वन इज रिटेन्ड अर्निंग, and another is the new issue of equity share capital. Friends, language of the question speaks like this, that say हमारे पास retained earning था 60,000, project B को project A के बाद लिया जाएगा. So we understand that say ये जो 60,000 rupees का retained earning होगा, that must have been used in project A. Language of the question is very clear. The company is considering to accept project A and then project B. So, पहले A for Ahmedabad project लिया, उसमें पूरा का पूरा 60,000 का retained earning इस्तेमाल हो गया. तो अभी क्या होगा
प्रोजेक्ट बी के लिए रिटेल अर्निंग नहीं बचेगा तो यहाँ पे जीरो, तो न्यू इश्यू कितना होगा 180,000। ये 180 कैसे आएगा, 180 माइनस जीरो, जितना भी फाइनेंसिंग चाहिए उसमें से रिटेल अर्निंग को डिडक्ट करो। अच्छा, दैट इज द वे वी विल हैव द स्क्रिप्ट। नाउ वी विल मेक द कंप्यूटेशन ऑफ द वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल। सो कैलकुलेशन ऑफ वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल फॉर प्रोजेक्ट बी, अगेन वी विल हैव द वर्किंग लाइक दिस। सोर्स ऑफ फाइनेंस, रिटेल अर्निंग लिखने का जरूरत नहीं है, क्यों, क्योंकि वो जीरो है। सो न्यू इश्यू ऑफ इक्विटी शेयर कैपिटल, दैट इज एन अमाउंट ऑफ 180,000 और डेट फाइनेंसिंग 120,000, दिस इज द अमाउंट। उसके बेसिस से हम लोग वेट कैलकुलेट करेंगे, या तो उसको हम लोग बोल सकते हैं प्रोपोर्शन, उसको कॉस्ट ऑफ कैपिटल से मल्टीप्लाई करेंगे, वेट इनटू कॉस्ट, ऐसा करके वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ कैपिटल फाइंड किया जाएगा। ओके, सो दैट इज द वे वी विल हैव द टोटल एन अमाउंट ऑफ 3 लाख So the new equity share capital proportion is 0.60. 180,000 divided by 3 lakhs. And the debt financing will be 0.40. 120,000 divided by 3 lakhs. So the total will be 1. Multiplying with the respective cost of capital. For equity share capital the cost is 22% जो क्वेश्चन में दे रखा है, एंड फॉर दिस 9% जो हमने कैलकुलेट किया है। सो 0.6 into 22, that is 13.2. 0.4 into 9, that is 3.6. So 3.6 plus 13.2, 16.8. That is the way the weighted average cost of capital can be found.